दिन के उजाले में ब्रिटिश सैनिक एक चूहे के निर्जीव शरीर को बारूद से भरते हैं। सैनिक चूहे के शव को जर्मन सेना के बॉयलर रूम की ओर उठाते हैं। अनजान जर्मन सैनिक लापरवाही से चूहे को धधकती आग में फेंक देते हैं। कथाकार के यह घोषणा करने पर अपनी मौत को सील कर देते हैं। एक बहरा कर देने वाला विस्फोट बेस को चीर देता है। जंगल के भीतर जर्मन सैनिक एक लोहे का ढांचा बनाना शुरू करते हैं। बदले की प्यास से प्रेरित होकर वे सावधानी पूर्वक अपनी रचना को छलावरण करते हैं। इसे प्रकृति की एक भ्रामक प्रतिकृति में बदल देते हैं। कृत्रिम पेड़ के भीतर छिपे हुए सैनिक घात लगाकर हमला करने की योजना बांधा है। जर्मन जनरल के कार्यालय की कठोर सीमाओं में एक ब्रिटिश सैनिक की सोची समझी चालबाजी सामने आती है। सैनिक तेजी से टाइपराइटरों की अदला बदली करता है, जिससे एक घातक साहित्यिक मोड़ की पृष्ठभूमि तैयार होती है। जैसे ही लेखक 7 नंबर की कुंजी दबाता है, बंदूक का ट्रिगर दब जाता है। एक घातक गोली चलती है जो